रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग। ये टोयोटा कोरोला 2014 मॉडल है। इसका मसला है ना, चेक इंजन लाइट आ रहा है। ठीक है, चेक इंजन लाइट आ रहा है। गाड़ी है ना मिस फायर, मतलब वाइब्रेट होती है, गाड़ी बराबर चलती नहीं है। ठीक है, इसने प्लग बदली किया है, इसका कोयल 4 का 4 नया है, इसने टोटल बॉडी क्लीन कर लिया है और इंडिकेटर टेम्परेचर सेंसर भी बदली किया है। फिर उसके बाद इसने इंजेक्टर भी सफाई कर लिया, इंजेक्टर का सील बदली किया है। फिर भी जो प्रॉब्लम है ना, इसका सेम है। ठीक है ना, तो इसका मैंने कंप्यूटर चेक किया हूँ ना, तो इसमें रमदन मल्टी में सिलेंडर मिसफायर आ रहा है। यहाँ पे नंबर 1 मिसफायर आ रहा है, 2 नंबर आ रहा है, 3 नंबर और ये 4 नंबर भी आ रहा है। ठीक है ना, इसको मतलब क्लियर किया हो ना पहले, तो भी ये सेम कोड आ रहा है। ठीक है, क्लियर करने पे पहले तो सिस्टम टूलिंग का भी कोड आता था। इसका आपको पुराना कोड दिखाता हूँ। इसका जो पहले का जो पूरा कोड आ रहा था ना, वो आपको दिखाता हूँ। हिस्ट्री किधर गया। ये इसका पहले का कोड था, देख रहे हैं ना, P0304 करके P0171 आ रहा है। मतलब देख, ये हिस्ट्री में आ रहा था इसका, पर ये पेंडिंग में आ रहा है। ठीक है, सिस्टम टू लीन करके आ रहा है और 1 से लेके 4 तक पूरा मिस फायर है। ठीक है, ये इसका पहले का कोड है इसका। ठीक है ना, इसका जो पहले का कोड है, मैंने इसको क्लियर किया था। तो सिस्टम टू लीन का कोड चला गया है, पर गाड़ी जब चलेगी ना तो फिर ये वापस आ जाएगी। ठीक है, तो अभी जो कोड आ रहा है वो मिस फायर आ रहा है, तो आपको मिस फायर भी अभी चेक कराता हूँ वापस जाके इसको। ठीक है, देख सकते हैं, मैं यहाँ लाइव डाटा में आपको दिखा रहा हूँ। गाड़ी स्टार्ट है, कभी कभी 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, 1 नंबर, मतलब हमेशा है ना, ये बदलता रहता है। कभी भी एक रेटिंग है ना रहता नहीं है। अभी देख रहे हैं 1 नंबर 2 नंबर पे नहीं है, अभी देख रहे 2 नंबर पे फिर से आ गया है। इसका यही मसला है, समझे ना। इसका जो मिस फायर कोड, रैंडम कोड आता रहता है, इधर भी कोड है, इसको क्लियर होता नहीं है। चेक करता हूँ इधर क्या मुश्किल है, फिर आपके साथ शेयर करता हूँ। ठीक है, इसका पूरा चेक किया ना, तो बाद में इसका लीक चेक कर रहा हूँ, तो मैनिफोल्ड इसका लीक है। आप देख सकते हैं इसका स्मोक निकल रहा होगा। मैंने अभी स्मोक डिटेक्टर है ना, वो इसमें लगाया हुआ है, तो स्मोक देख सकते हैं मैनिफोल्ड के नीचे जो है ना, स्मोक निकल रहा है। ठीक है, मैं इसे बाहर से देखने की कोशिश किया ना, तो मुझे दिखा नहीं किधर से लीक है ये, पर आप देख सकते हैं इधर से लीक है, ये साइड से है ना लीक हो रहा है, पर ये साइड से नहीं है। वो वही स्मोक है ना, वही धुआं इधर से आ रहा है। ठीक है, आपको ठीक से दिखाता हूँ। ठीक है, मैंने इसके चारों साइड से देखने की कोशिश किया, बाहर से तो मुझे दिख नहीं रहा है किधर से लीक है, पर अंदर साइड से लीक है। वो क्या खोलने के बाद मालूम पड़ेगा किधर लीक है, या पाइप लीक है, क्योंकि ये जो आपका पाइप सामने दिख रहा है ना, वो अंदर के साइड गया हुआ है। तो खोलने के बाद मालूम पड़ेगा किधर से लीक है। ये स्मोक लीक डिटेक्टर है, ये डालने से है ना लीक चेक करने का है ये। मतलब ये अपना टंकी में जो होता है ना, वो भी लीक चेक कर सकते हैं। टंकी में कहीं लीक उक है कि नहीं, पाइप उप सब ऐसे लीक चेक हो जाता है। इसको मैनीफोल्ड को खोलता हूँ, देखता हूँ फिर कहाँ से लीक है। ये इसका मैनीफोल्ड मैंने खोल लिया हूँ, तो अंदर से इसका देखा ना, तो ये पूरा क्रैक है। मैनीफोल्ड जो है ना, वो क्रैक है, ये दिख रहा है आपको। इसमें या तो मार लगने से है ना, वो क्रैक हो गया है। ठीक है ना, मैंने सोचा कि इसका पाइप लीक होगा, पर इसका पाइप नहीं लीक है। इसका जो यहाँ से है ना, ये पूरा क्रैक है, मतलब छोटा मोटा क्रैक नहीं है, बहुत लंबा तक क्रैक हुआ हुआ है। इसकी वजह से जो है ना, वो मिस फायर हो रहा था। जो हवा जो है ना, वो सब जो कर रहा था ना, इसकी वजह से यहाँ से वो ज़्यादा ही हो रहा था। पर ये क्या है ना, यहाँ पे आवाज़ नहीं आ रहा था। मतलब जो क्रैक हुआ है ना, वो एकदम पतला लंबा सा क्रैक हुआ था। तो जैसे स्टार्ट करने पे है ना, जैसे कोई पाइप उतार दो इधर से वैक्यूम का, तो वो सी ऐसा आवाज़ आता है ना, तो इसमें आवाज़ भी नहीं आ रहा था, साउंड भी नहीं आ रहा था। ठीक है, तो देखता हूँ इसको क्या करना है, फिर आपको बताता हूँ। इसका पूरा देख रहे, टोटल बॉडी पूरा क्लीन किया हुआ है, और इसका सा भी क्लीन किया है। फिर इसका प्लग देख रहे हैं, पूरा कोयल इसका नया है, पूरा इसका कोयल भी नया है, पूरा प्लग नया है इसका, और इंजेक्टर भी इसका क्लीन किया गया है। आप इसको इंजेक्टर भी देख सकते हैं, देख रहे, इंजेक्टर भी इसका क्लीन किया हुआ है। इंजेक्टर क्लीन किया है,
और इसका सील भी बदली किया हुआ है इंजेक्टर का, देख सकते हैं ये इंजेक्टर का सील है। मतलब इंजेक्टर का सील हो गया, प्लग हो गया, कोयल हो गया, टोटल बॉडी हो गया, पूरा इसने चेक कर लिया है, फिर भी प्रॉब्लम सेम चलता है। इसका प्रॉब्लम लास्ट में मैंने चेक किया ना, तो वो अंदर का जो इंटेक मैनिफोल्ड है ना, वो अंदर में डैमेज था, इसकी वजह से वो है ना मिस फायर कर रहा था, नब्जा कर रहा था गाड़ी। ठीक है, तो इंटेक अभी बदलेंगे, बदल के फिर आपको चेक करके दिखाऊंगा कैसा है गाड़ी। ठीक है, वो दिया था दूसरा लाने के लिए, तो इसको उसने खोजा, मिला नहीं पुराना वाला, और नया देने के लिए ऑर्डर देना पड़ रहा था। तो इसने इसको है ना वो प्लास्टिक का गर्म करके इसने इसको वेल्डिंग करवाया है, एक तरफ से कहा जाए तो उसको है ना गर्म देख के यहाँ पे प्लास्टिक का जॉइन करवाया है, देख रहे हैं ना, देख रहे। तो इसके इसने पूरा जॉइन करवा लिया है। अब इसको लगा के देखेंगे फिर अपना जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रहा है कि नहीं है। तो इसको मैं अभी फिक्स करता हूँ, फिक्स करके फिर इसको चेक करेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। ठीक है, क्योंकि यहाँ से हवा बहुत ज़्यादा लीक हो रहा था ना, इसके वजह से वाइब्रेट हो रहा था गाड़ी। ठीक है ना, मिसफायर जैसा मिसफायर हो रहा था। इसको लगाता हूँ, फिक्स करता हूँ, फिर आपको साथ शेयर कर। इसका मैनिफोल्ड मैंने फिक्स कर लिया हूँ, पूरा जितना सामान खोला था ना इसका पूरा इसका लगा दिया हूँ। अब इसका जो देखता हूँ जो कोड होगा वो कोड को पहले क्लियर करेंगे। ऐसा सामान फिक्स कर लिया हूँ ना, तो इसको एक बार पहले देखेंगे, जो पुराना कोड होगा ना उसको क्लियर करेंगे पहले। देख लेता हूँ क्या क्या कोड आ रहा है। अभी सब में नॉर्मल कोड है। ठीक है, ये BCM में कोड आ रहा है, लॉस्ट कम्युनिकेशन TCM, ये सब इसका हिस्ट्री में आ रहा है। ठीक है ना, इसको क्लियर कर देता हूँ। क्लियर हो गया है। अब इसको स्टार्ट करता हूँ, स्टार्ट करके देखेंगे कोड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अभी गाड़ी बराबर है। पहले क्या था ना, गाड़ी बहुत वाइब्रेट करती थी, नब्जा करती थी, मिसफायर। ठीक है ना, तब इसको फिर से देखता हूँ कोई कोड आ रहा है कि नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह जो अपना प्रॉब्लम था ना वो क्लियर हो गया, देख सकते हैं इधर नॉर्मल आ रहा है। एक बार इसको है ना मिसफायर में भी जाके चेक करेंगे। ठीक है, पहले क्या था ना कि कोड मिसफायर का कोड बहुत आता था। ठीक है ना, नॉर्मल नहीं रहता था गाड़ी, और गाड़ी बहुत वाइब्रेट करती थी। एक बार देख लेता हूँ इसको, ये मिसफायर ओके करता हूँ। आप देख सकते हैं अभी 0 है। पहले क्या था, 0 रहता ही नहीं था, ये हर नंबर है ना बदलता रहता था, मिसफायर यहाँ पे शो करता था। तो अभी अपनी जो गाड़ी है ना वो बिल्कुल बराबर हो गई है। तो उसका जो हवा था ना उधर से वो टूटा हुआ था थोड़ा सा, तो इसकी वजह से वो लीक हो रहा था हवा, इसकी वजह से है ना पूरा मिसफायर आ रहा था। ठीक है ना, तो अपना जो प्रॉब्लम था अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गया। आप सब देख सकते हैं इसका RPM भी एकदम सेट है और गाड़ी में कोई वाइब्रेशन नहीं है, एकदम परफेक्ट है अभी। तो अपना जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपने ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।